अगर आप भी अपना मुर्गी का फार्म कर रहे हैं या फिर अपना दुकान चला रहे हैं जहाँ पे आप मुर्गी का फीड, मुर्गी का दाना, मुर्गी का दवाई, मुर्गी का चूजे और मुर्गी के बर्तन आप बेच रहे हैं, तो आपको भी चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं है। आपके पास होलसेल रेट में हम दवाई पहुंचा देंगे। या फिर आप बड़े माप में फार्म कर रहे हैं तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम लोग कोई भी तरह का ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड दवाई जो पोल्ट्री में इस्तेमाल होता है वो आपके पास पहुँचा देंगे बहुत अच्छे रेट के साथ। उसके साथ साथ प्लास्टिक का जो इक्विपमेंट आता है मुर्गी का, वो भी हमारे पास आपको मिल जाएगा एकदम होलसेल रेट में। उसी के साथ साथ जो भी भाई लोग सिलीगुड़ी या फिर नॉर्थ बंगाल से हैं उन लोगों को हम लोग फीड का सप्लाई भी दे देंगे। या फिर बिहार के आसपास के जगह जैसे किशनगंज, पूर्णिया, अररिया, ये सब जगह पे हम लोग फीड सप्लाई भी कर देंगे आप लोगों को। तो आप लोग अपना दुकान भी चला सकते हैं, अपना फार्म भी चला सकते हैं। ऐसे नॉलेज के लिए और ऐसे सामानों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।